बिसमीम जी वालेकुम वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वेलकम बैक टू अनदर ब्यूटीफुल बिलाग आज का बिलाग बेसिकली है जी बारात का ठीक है तो यहाँ पे सुबह सुबह का हासीन मौसम आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ क्योंकि आज का दिन भी माशाल्लाह से बहुत एक्टिव होने वाला है क्योंकि आज, आज बारात का दिन है तो सारा मैंने वॉइस ऑवर के ही जरिए आप लोगों के साथ व्लाग शेयर किया है तो जल्दी जल्दी से जाएं चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें और कमेंट करके लाजमी बताना है कि आपको आज का व्लॉग कैसा लगा तो इंस्टाग्राम पे भी मुझे ज़रूर फॉलो कीजिएगा वहाँ पे जो भी अपडेट होती हैं व्लॉग से पहले तो आपको पता है ना कि स्टोरीज वगैरह जो होती हैं वो इंस्टाग्राम पे शेयर होती हैं तो यहाँ पे नाश्ता वाश्ता करने के बाद जी हम लोग रेडी हो गए थे क्योंकि बारात आनी थी आज बेसिकली ना लड़की की शादी है तो ये था जी मेरा बारात का आउटफिट यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ थोड़ी सी एफिशिएंसीयां मार के यहाँ पे जी मैंने सी ग्रीन कलर का मेरा ड्रेस था साथ में मैंने ये सिल्वर कलर का जूता के वेर, वेर किया था यहाँ मैं आप लोगों को साथ साथ ना जो पिक्चर्स थी वो भी अटैच करके दिखा दूँगी तो ये साथ में जो मेरा मस्टर्ड कलर का जो जूता पड़ा है उसको आपने इग्नोर कर देना है तो यहाँ पे जी हम लोग हो चुके थे रेडी मैंने बेसिकली खुद भी रेडी होना होता है जेठानी को भी करना होता है नंद को भी रेडी करना होता है इसीलिए ना थोड़ा सा टाइम पे जो हो तो रेडी होना मेरे लिए ना बहुत ज़रूरी होता है कि बस जल्दी से रेडी हो जाएं तो यहाँ पे जी अपने वेन्यू पे पहुँच चुके थे यहाँ पे मेरे पास जो दो तीन पिक्चर्स थी वो इंस्टाग्राम पे मैंने स्टोरीज लगाई थी ना तो उसके लिए मैंने आप जो लिए थी मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी ये ब्राइड की सिस्टर थी तो जी हम लोग वेन्यू पे पहुँच चुके थे ये था जी हमारा मैरिज हॉल ठीक है जहाँ पे आज बारात आनी थी ये थोड़ा सा सेटअप मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ ज़्यादा कुछ नहीं है बस एक सिंपल सा स्टेज था यहाँ पे पिक्चर्स वगैरह लिए थे सब ने तो बस अभी मैं आप लोगों को ना पहले के हालात दिखा रही हूँ कि पहले माशाला से ना कितना डिसेंट तरीके से सब ने किया होता है uh, सजाया होता है और हर चीज़ अपनी जगह पे रखी होती है लेकिन जैसे ही खाना स्टार्ट होता है बस जी फिर कोई हाल नहीं रहता तो यहाँ पे बारात आ चुकी थी बारात थोड़ी दूर थी तो इसलिए ना मैंने बारात को आते हुए रिकॉर्ड नहीं किया तो यहाँ पे लेडीज़ जो थी उनकी आके बैठ गई थी माशाल्लाह से काफ़ी बारात आई थी टू हंड्रेड पीपल थे जो कि बारात के साथ आए थे और तो बस फिर जी वेलकम शेलकम जिन्होंने करना था उन्होंने कर लिया तो बस ये चल रहा है उसके बाद जी वही निकाह हुआ निकाह के बाद जो उन्होंने पैकेट्स वगैरह ये वाले दिए देने होते निकाह मुबारक के तो ये दिए हमें इनका भी कोई खाता नहीं था तो बस हम लोग ना बैठ के मैंने कहा चले इनके पिक्चर्स वगैरह बना लेते हैं कोई मुबारक था कोई शादी मुबारक था मेरे पास दो थे निकाम मुबारक थे मेरी जेठानी के पास दोनों शादी मुबारक के थे तो यहाँ पर मैं ना बेबी को प्रॉम में रखा हुआ था ना तो इसमें ना ये बड़ा कंफर्टेबल रहता है तंग नहीं करता तो यहाँ मैंने ये ब्लैक कलर के जो ड्रेस वाली लड़की थी ना वो आप लोगों को दिखा रही थी उसने नीचे जॉकर्स पहने हुए थे यार ये काफ़ी अच्छा ट्रेंड है तो ये माशाला से हमारी ब्राइड थी आप लोगों ने इसके लिए बहुत सारी दुआएँ करनी है उसके बाद जी रोटी खुल गई थी ठीक है क्योंकि मेन जो कोर्स होता है ना वो रोटी होता है सबका तो यहाँ पे जी हम लोग खाना खा रहे थे स्टीम था बीफ था चाइनीज़ राइस थे साथ में गाजर का हलवा ये देखें मेरे बेटे के काम जा करें आप लोग ये भी साथ साथ खा रहा था मुझे गाजर का हलवा इतना ज़्यादा कोई ख़ास पसंद नहीं है ख़ास से मुराद के मैं खाती नहीं हूँ मुझे नहीं अच्छा लगता तो ये तो बेकार था तो यहाँ पे ना मैं नन जठानी को बोल रही थी कि मुझे ना मेवे नहीं पसंद तो कह रही थी ठीक है मैं मेवे इनको साइड पे निकाल के रख देती हूँ तुम खा लो मैंने कहा नहीं मैंने खाना नहीं है तो यहाँ पे जी फिर खाना शाना खा के सारे फ्री हो गए थे अभी बारी थी जी दुल्हे की एंट्री की तो उसकी सारी तैयारी शारी कर रहे थे ये सारा जो भी था स्टेज वगैरह खाली किया उन्होंने बर्तन वगैरह उठाए फिर ये माशाल्लाह से हमारा जो ग्रूम है उसकी एंट्री हो रही है तो यहाँ पर जी मैंने काफ़ी जो था ब्लर करने की कोशिश की है तो बाकी जैसा हुआ है उसको एडजस्ट कर लीजिएगा क्योंकि ब्लर करना मेरे लिए लाजमी था क्योंकि हर किसी का फेस शो नहीं करवा सकते तो वीडियो को साथ साथ लाइक भी करें कमेंट भी करें कि आपको ये जो वीडियो आज की कैसी लगी और आप साथ, साथ एंजॉय करें जी हमारे ग्रूम की एंट्री तो जी ग्रूम की एंट्री के बाद फ़ौरन से ही हो गई थी जी ब्राइड की एंट्री क्योंकि जो बाकी की रस्में करनी थी वो ओबियसली ब्राइड और ग्रूम साथ बैठेंगे तो वही बाकी की रस्में जो है वो सारी कंटिन्यू करनी थी तो यहाँ पे जो ब्राइड की एंट्री हो रही थी तो मैंने सबके फेस हाइड कर दिए क्योंकि आपको बताया गया ना ज़रूरी है हर किसी को कैमरे कि में लेना इतना आसान नहीं है और सब फिर ना अच्छा नहीं लगता तो यहाँ पे हो रही थी जी माशाल्लाह ग्रूम ब्राइड की एंट्री और ग्रूम उनके वेलकम के लिए खड़े हुए थे तो ये बड़े मज़े का सीन होता है यहाँ पे ना आ, अच्छा लग रहा होता है तो यहाँ पे माशाल्लाह माशाल्लाह आप लोगों ने भी फिर। फिर। ने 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 ने। सामें सामें। तो फिर यहाँ तो पे एट लास्ट जो मोमेंट होता है वो ऑब्वियसली होता है जी यहाँ पे दूध पिलाई की रस्म वगैरह जो करनी होती है तो ये वाला मोमेंट आ चुका था जी यहाँ पे ये इसकी सिस्टर ला और उसका ब्रदर उन ला बैठे हुए थे तो यहाँ पे ये अपना जो भी डिस्कशन चल रहा था इनका जी दूध पिलाएगा का क्या दिया जाए क्या दिया जाए तो बस वही बहस जो होती है तो एटलीस्ट लास्ट पे ना वो जो पहुँचे थे एट लास्ट के दस हज़ार में ना इनकी जो डील थी वो डन हो गई है तो फिर जिन्होंने ये दूध पिलाई की जो रस्म थी उसको कर दिया था जी एंड ये पार्ट्स मैंने ना एक्चुअली लिए थे क्योंकि मैं बेबी की वजह से वापस आ गई थी क्योंकि बारात तकरीबन साढ़े तीन चार बजे तक बारात आई थी तो आपको पता है, खाना छाना खाते हुए पाँच छः साढ़े पाँच तो हो ही गए थे तो मैंने कहा कि नहीं जी मैं वापस जा रही हूँ तो आप ना मुझे ये रिकॉर्ड कर देना तो फिर मैं अपने ब्लॉग के अंदर एडजस्ट कर लूँगी इसको तो यहाँ ये आप लोग भी देखें साथ साथ मैंने ज़्यादा ब्लर्निंग किया कि आप लोग भी क्लियर देख लें थोड़ा सा तो यहाँ पे ये आप लोग चेक करें तो माशाल्लाह से यहाँ पे इनका डिस्कशन चल रहा था दूध की कितने पैसे लेने चाहिए कितने नहीं तो माशाल्लाह माशा बोल रहे आप लोगों ने आज और इन ब्राइट हो गए आपने बहुत सारी देनी है

<laughs> तो, तो फिर जेघर्षा आए हैं तो यहाँ पे आते साथ ही बेबी को सिलाया मु धो लिया था उसके बाद जी ये सारा चेंज वगैरह किया है तो फिर जाके थोड़ी सी रिलैक्सेशन मिली है कि नहीं जी अभी थोड़ा सो इतना मूव है मेकअप का जो किया हुआ था ना वो सारा रिमूव किया है उसके बाद कोई रिलैक्स सुकून मिलता है ना उसकी तो क्या ही बात है यहाँ पे मैं थोड़ी आपको मेहंदी दिखा रही थी क्योंकि मेहंदी वाले दिन मैंने आपको दिखाई नहीं थी ये मैंने न्यू रिंग ली थी वो आप लोगों को दिखा रही हूँ आई होप कि जी आपको आज का भी लोग अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लग है तो चैनल को लाइक शेयर कमेंट लाजमी करना है आप लोगों ने मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में टेक केयर अल्लाह हाफिज़